डेरिफ्लुलाइन इंजेक्शन। डेरिफ्लुलाइन इंजेक्शन जो होता है ये अस्थमा के लिए या पेशेंट को ज़्यादा ही कफ होने पे, जो कि अस्थमा की दिक्कत की तरह लगता है, ब्रीथिंग प्रॉब्लम होने पर दिया जाता है। इसमें आपका एट्रोफ्लाइन जो है वह 87.5 mg तक प्रेजेंट होता है और थ्रोफ्लाइन जो है आपका 25.3 mg तक प्रेजेंट होता है। और यह इंजेक्शन ब्रीथिंग प्रॉब्लम होने पर डेक्सा 1 ml या पेंटेलाइन के साथ मिक्स कर दिया जाता है।